गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम पार्वती है। मैं उत्तराखंड देहरादून से बिलोंग करती हूँ। मैंने अंकल जी को पिछले 1 महीने वैदिक 9 हेल्थ के बारे में बताया था। अंकल जी को प्रॉब्लम थी श्वास की। आज उनका रिजल्ट जो है 100 में से जो है 90% तो नहीं लेकिन 10% उनका जो रिजल्ट है वो आ चुका है। अब आगे अंकल जी आपको इस चीज़ के बारे में बताएंगे। मेरा नाम नाथराम मंगवे है। मैं उत्तराखंड का रहने वाला हूँ। और वैसा अभी जो है तो देहरादून में रहता हूँ। और मैं थोड़ा सांस की परेशानी थी, वो थोड़ा इसे खाने से आराम हल्का मिला। अभी आगे जो है तो इसको यूज करते रहेंगे तो देखो क्या और रिजल्ट इसका मिलता है। आगे जो है तो आपको हम समय समय पे बताते रहेंगे कि बिल्कुल। हमारे स्वास्थ्य में क्या रिजल्ट आ रहा है। हाँ जी। तो दोस्तों, मैंने अंकल जी को बताया था। अंकल जी को यहाँ से बहुत अच्छा, बहुत अल्टीमेट रिजल्ट आया है। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप वैदिक 9 को जितना हो उतना ज़्यादा से ज़्यादा यूज करें अपनी हेल्थ, अपनी एनर्जी के लिए। धन्यवाद।